दोस्तों इंडिया दो एग्रेसर कंट्रीज के बीच में सिचुएटेड है और पाकिस्तान जैसा देश जिसके नागरिकों के पास आटा खरीदने तक के पैसे नहीं है पर अभी भी आए दिनों न्यूक्लियर वेपन्स की धमकी हमें देता रहता है। ऐसे पड़ोसियों से निपटने के लिए इंडिया ने टाइम टू टाइम अपने मिलिट्री पावर को इनहेंस करता आया है और इसमें एक मेजर रोल है फाइटर जेट्स का। लेकिन इंडिया के ज्यादातर एयरक्राफ्ट ही पुराने और आउटडेटेड हो चुके हैं, जैसे कि मिग-21 बाइसन को ही देख लीजिए। 1960s में हमने इन जेट्स को सोवियत यूनियन से लिया था और आज तक करीब 400 से भी ज्यादा हादसों का शिकार ये जेट्स हुए हैं, जिनमें हमारे करीब 200 पायलट्स ने अपनी जानें गंवाई है। इसी वजह से इन जेट्स को अब फ्लाइंग कॉफिन भी कहा जाता है और इन्हीं फाइटर जेट्स को रिप्लेस करने के लिए इंडिया ने अपने खुद का इंडिजिनस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम को शुरू किया था, जो कि है तेजस। लेकिन तेजस में केवल 55% कॉम्पोनेंट्स ही इंडिजिनस है। इसमें लगे इंजन यूएसए की कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक से लिया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि तेजस में इंडिजिनस इंजन लगने वाला था, लेकिन वो सपना साकार नहीं हो पाया। गवर्नमेंट ने 1983 में लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम को मंजूरी दी थी ताकि पुराने हो रहे मिग-21 फाइटर्स को धीरे धीरे रिप्लेस किया जा सके। साथ ही 1983 में तेजस के लिए एक इंडिजिनस इंजन बनाने पर काम शुरू किया गया था। इसके बाद 1989 में डीआरडीओ के ही लैब गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट को इस इंजन को बनाने की जिम्मेदारी दी गई थी। इस प्रोजेक्ट का नाम कावेरी इंजन डेवलपमेंट प्रोग्राम रखा गया, लेकिन 3 दशक के बाद कॉस्ट ओवररन, मल्टीपल डिलेस के बाद भी इंडिया अभी तक खुद का जेट इंजन डेवलप नहीं कर पाया है। तो इसका रीजन क्या है? दोस्तों जैसा कि हमने पहले भी कहा था, एक जेट इंजन को बनाना सबसे कॉम्प्लेक्स इंजीनियरिंग में से एक है। जेट इंजन के अंदर एयर को कंप्रेस किया जाता है और थाउजेंड्स ऑफ डिग्रीज तक टेम्परेचर पहुंच जाता है। अगर नॉर्मल मेटल से इंजन के पार्ट्स को बनाया जाए तो उन मेटल्स की शेप में चेंजेस हो जाएंगे और पूरा इंजन फेल कर जाएगा। इसी वजह से डिफरेंट एलॉयज का इस्तेमाल किया जाता है इन इंजन्स में। साथ ही एफिशिएंट भी होना होगा इस इंजन को, और भी कई सारे पैरामीटर्स की वजह से जेट इंजन को बनाना इतना मुश्किल हो जाता है। और इसी वजह से कुछ चंद नंबर के नेशंस जैसे कि यूएसए, रशिया, यूके और फ्रांस ही रिलायबल जेट इंजन्स को बना पाते हैं। चाइना ने भी अभी तक जेट इंजन्स बनाने में महारत हासिल नहीं करी है। इसी वजह से इनके J-20 में रशियन इंजन्स लगाए गए हैं। अभी बात करें अगर कावेरी की, तो 30 साल तक ये प्रोजेक्ट चला। टोटल 3200 घंटे तक इंजन की टेस्टिंग करी गई और फ्लाइंग टेस्ट बेड एंड ऑल्टीट्यूड टेस्ट भी किया गया इस इंजन का। लेकिन इतना टाइम लगाने और करीब 3000 करोड़ रुपए से भी ज्यादा खर्चने के बाद भी कावेरी इंजन तेजस के लिए सुइटेबल नहीं हो पाया। इसका मेन रीजन था इस इंजन का थ्रस्ट टू वेट रेशियो। दोस्तों तेजस प्रोजेक्ट को 1983 में जब शुरू किया गया था, तब केवल मिग-21 को रिप्लेस करने के लिए ही इसकी जो रिक्वायरमेंट्स थी वो रखी गई थी। तो इंजन भी उतना पावरफुल नहीं सोचा गया था। तब रिक्वायरमेंट्स थी अराउंड 48 किलो न्यूटन थ्रस्ट के इंजन की, और ये एक ड्राई थ्रस्ट वाला इंजन होता, यानी इस इंजन में आफ्टर बर्नर्स का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। तो बाद में जब तेजस पर काम किया जा रहा था तो इसमें और एडवांसमेंट्स करे गए और फाइनल प्रोडक्ट जब निकलकर सामने आया तब हमारी रिक्वायरमेंट थी एक 81 किलो न्यूटन के थ्रस्ट वाले इंजन की, और कावेरी में केवल 48 किलो न्यूटन थ्रस्ट ही मिल रहा था और इसका थ्रस्ट टू वेट रेशियो भी ज्यादा था। इसी वजह से तेजस के लिए इंजन को बाहर से लेना पड़ा और जनरल इलेक्ट्रिक के F404 इंजन्स को लिया गया। अभी हमारे कावेरी का जो वेट थ्रस्ट वेरिएंट है, इसमें आफ्टर बर्नर्स के साथ अराउंड 75 किलो न्यूटन तक का थ्रस्ट मिल जाता है, और इसका जो ड्राई वेरिएंट है उसको हमारे घातक UCAVs में इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों कावेरी प्रोग्राम के फेल होने के मल्टीपल रीजंस हैं। एक तो जेट इंजन को बनाना इतना कॉम्प्लेक्स है, ये रियलाइजेशन तब हुआ जब जेट इंजन को डेवलप करना शुरू किया गया था। मटेरियल्स तो अवेलेबल थे नहीं, और ना ही तब हमारे पास उतने स्किल्ड लोग थे, ना थी टेस्टिंग फैसिलिटीज। फाइनली जब ये बनके तैयार हुआ तो इसका कोर भी स्टेबल नहीं था, और फ्रांस की कंपनी सैफरान जो कि राफेल के इंजन्स को बनाती है, उनके इंजन्स यानी स्निग्मा का कोर इसमें लगाया गया। इसके बाद कोर तो स्टेबल हो गया था, लेकिन एक और प्रॉब्लम आन पड़ी। सैफरान अपने इंजन की कोर की टेक्नोलॉजी को हमारे साथ शेयर नहीं करना चाहते थे, तो ये इंजन्स कभी अपने फुल पोटेंशियल तक पहुंच ही नहीं पाया। लेकिन इतने बड़े टाइम पीरियड में हमें जितना एक्सपीरियंस मिला है उसको यूटिलाइज करके अब हमारे पास वो फैसिलिटीज और स्किल फोर्स अवेलेबल है, जिससे कि हम एक नए और बेहतर इंजन पर काम कर सकते हैं। हमारे जो तेजस मार्क 2 और M का प्रोजेक्ट्स है, उनमें जनरल इलेक्ट्रिक के F414 इंजन्स लगाए जाएंगे, और जो M का मार्क 2 होगा उसके इंजन्स को को डेवलप किया जाएगा। इसी वजह से इंडिया फॉरेन पार्टनर को ढूंढ रहा है जिसके साथ मिलकर DRDO नए इंजन्स को बनाने पर काम करेगा, और अभी 3 कंपनीज इस लिस्ट पर है। सबसे पहले है यूके की कंपनी रोल्स रॉयस, उसके बाद यूएसए की कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक और फ्रांस की कंपनी सैफरान। इन तीनों में से किसी एक के साथ मिलकर इंडिया जॉइंटली एक न्यू इंजन को बनाएगा,
और हवा की दिशा रोल्स रॉयस की तरफ शिफ्ट होते हुए दिखाई दे रही है। तो दोस्तों ये था हमारा डिस्कशन। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे हो तो लाइक करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में हमें जरूर बताएं आपका इस मुद्दे पे क्या कहना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।